हेलो दोस्तों अगर आप बांदा के हैं और दोस्तों बांदा के और भी वीडियो चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें। और दोस्तों फिर भी आपको थोड़े से वीडियो हम लोग के अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर ले, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो